भाई आज मैं करने वाला हूँ इंडेक्स का पावर बैंक का अनबॉक्सिंग। ये देखो, वैसे तो मैं पहले ही खोल चुका हूँ, आपके लिए अनबॉक्सिंग करने लगा हूँ। पैकिंग तो थोड़ी नॉर्मल दी हुई है, इतनी अच्छी नहीं पैकिंग दी हुई। इसके ऊपर कवर लगा है, इसे हटा देता हूँ। यह है हमारे सामने पावर बैंक इंडेक्स का। ये देख लो भाई, $10,000 mAh का है। इसमें एक फास्ट चार्जर है, एक स्लो। इसका वेट 220 ग्राम है। और वैसे तो इसकी प्राइस 1399 लिखी हुई है, मैंने परचेज किया है 400 रुपये का। मैंने ब्लैक कलर का ऑर्डर किया है पावर बैंक। इसमें एक डाटा केबल मिलती है और एक पावर बैंक। इसको हम साइड में रखते हैं और इसके मैनुअल पढ़ते हैं। कुछ खास तो नहीं लिखा, कलर दिए हुए हैं पावर बैंक के, ब्लैक और वाइट। ये है पावर बैंक आपके सामने, इंडेक्स का 10,000 mAh का पावर बैंक। इसमें एक फास्ट चार्जर है, एक स्लो चार्जर है। इसमें एक टॉर्च भी है। थैंक यू मेरी वीडियो देखने के लिए। आपके लिए नई नई वीडियो और लेते आता रहूँगा।